तो ये है दुनिया का सबसे खतरनाक बाप जो अपने बेटे को बॉडी बिल्डर बनाने के लिए सभी हदों को पार कर देता है। ये सुबह 4 बजे ठंडा पानी डालकर जगाता है। इसके अलावा ये अपने बेटे के ऊपर चढ़ के पुशअप लगवाता है और ये अपने आदमी को गर्दन पर लटका के एक्सरसाइज करवाता है और ये 4 से बड़े गाड़ी को भी खिंचवाता है और ये काफी खतरनाक स्टंट करता है। और इसके अलावा इसके फादर इसको स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए इसके पेट पे घुसा लगाता है और हाल ही में ये बॉडी बिल्डर लाखों को भीड़ में खतरनाक स्टंट करके अपने नाम टॉफी कर लिया और अपने पापा के नाम रोशन कर दिया। चलो इस बॉडी बिल्डर और इसके पापा की मेहनत के लिए 1 लाइक तो बनता है।